देखिए हमारी टीम आज पहुंची है हिमाचली आंटियों के पास जो बनाती है सिद्धू पारंपरिक तरीके से हिमाचली डिश। तो अब हमें आंटी बताएंगी कि सिद्धू आंटी कैसे बनाती हैं। सिद्धू हम वो करते हैं ना, ये आटा रखते हैं गूंद के, उसमें बेकिंग पाउडर डालते हैं, हाँ फिर जी। ड्राई फ्रूट अखरोट वो डालते हैं, उसका पेस्ट बना के, फिर घी, चटनी और बिच्छू बूटी की चटनी और एक टमाटर की चटनी, 2 चटनी। हाँ जी। थैंक यू।